उधर आगे निकल गई। ओके जी, सो अभी हम जा रहे हैं बारात के साथ। पहुँचे और बहुत थके हुए थे, फटाफट से तैयार हुए। अभी हम जा रहे हैं तो आगे जाके थोड़ा रोड पे क्लियर होता है। ये रिहाब की लोग कह रहे, रिहाब देखिए इधर। रिहाब तो गुस्से में है। रिहाब देख लें प्लीज़ प्लीज़। डॉग डॉग देखना, रिहाब ने नहीं देखना इधर। हाँ ओके जी, सो हियर इज रुखिया आयशा, सो क्यूट, माशाल्लाह माशाल्लाह। अभी हम गाड़ी में ही हैं, जैसे ही मेन रोड पे पहुंचते हैं तो फिर आपसे मिलते हैं इंशाल्लाह जी। सो अभी हम लोग निकल चुके हैं सब मंडी बहाउद्दीन की तरफ बारात लेके। हमारी बारात जा रही है ये रेंज। और यहाँ से ऑलमोस्ट कितनी ड्राइव है, कितना टाइम? 1.5 घंटे की जी। अभी मतलब काफ़ी सफ़र है। सुबह तो बहुत ज़्यादा धुंध थी, लेकिन अब शुक्र है कि सूरज निकला, थोड़ा सा मौसम बेहतर हुआ है। सलार सलार, ये देखिए जी न्यू एंट्री। कौन है ये? मामा का बेटा है, पाला बेटा है। सलार से हाय हाय। सिद्दीकी सिद्दीकी, आज हम न्यू मेंबर से मिले जी, हमारा छोटा सा पाला से शहजादा। क्या बात है, क्या बात है। सिद्दीकी ज़्यादा नहीं देखना, नज़र लगेगी। आज आपको हम गुजरात दिखा रहे हैं। मैं खुद भी फर्स्ट टाइम आई हूँ। अच्छा जी, हम अगेन चल पड़े हैं। कभी रुकते हैं कभी चलते हैं, कि सबके इकट्ठे होने का इंतज़ार किया जाता है। Salar, look here. What happened? Rukia Aisha. Rukia Aisha. What happened? Hey. Hey. Oh. Oh. Salar, what do you want to do? What do you want to do? Okay, Aisha. Naughty baby. What do you want to do? Oh my god. Oh my god. Oh my god. रुक Aisha, हाथ नहीं आ रही सलार की, है ना सलार? ओके जी, फाइनली वी रीच मंडी बहाउद्दीन, लेकिन हम बारात के साथ से बिछड़ गए हैं और हमें अब रास्ता नहीं मिल रहा। अभी हमने किसी से पूछा है और देखें कि ये जो नज़र आ रही है आपको, ये बारिश नहीं है, ये बर्फ फोग की वजह से इस तरह से हुआ हुआ। ये ना समझेगा कि बारिश हो रही है। ट्रैफिक ट्रैफिक ट्रैफिक। अब हमें जैसे ही हमें मार्की मिलती है तो फिर आपसे मिलते हैं।